आइए दोस्तों, अरबी के पत्तों की सब्जी खाने के 5 फ़ायदे बताते हैं। फर्स्ट, आँखों के लिए फ़ायदेमंद होता है। सेकंड, वज़न को कम करने में मदद करता है। थर्ड, पेट की समस्याओं को दूर करता है। फोर्थ, हृदय स्वास्थ्य के लिए फ़ायदेमंद होता है। और फिफ्थ, त्वचा और बालों के लिए भी फ़ायदेमंद होता है।